फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक वॉच के जिसको मैं जो 343 रुपये। चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसका अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि इसमें क्या क्या। फ्रेंड्स ये रहा हमारा इसका बॉक्स। चलिए करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग सील को तोड़ते हैं इधर से। तो फ्रेंड्स अभी तक मैंने इसे ओपन नहीं किया है, मैंने फर्स्ट टाइम इसे ओपन करने जा रहा हूँ। मैं जहाँ से डिलीवरी रिसीव की थी वहाँ से भी मैंने इसे ओपन नहीं किया है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं प्लेस मेंबर हूँ इसलिए मुझे ये सस्पेंस पड़ गया। और इसके पैकिंग आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स चलिए इसे ओपन करके इसके अंदर कुछ ऐसा मिल जाएगा हमें। ये हमारा बिल हो गया फ्रेंड्स, आप इसको देख सकते हैं 343 टोटल अमाउंट। फ्रेंड्स चलिए इसे ओपन करते हैं। फ्रेंड्स पैकिंग कुछ ज़्यादा ही अच्छी है, मुझे बहुत अच्छा लगा इसकी पैकिंग। फ्रेंड्स ये कुछ इस प्रकार का है। फ्रेंड्स चलिए करते हैं। ओके फ्रेंड्स इसका सील तोड़ते हैं ये यहाँ से। फ्रेंड्स ये हमारा और ये रहा हमारा डिब्बा। फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है पिछले बार के मुकाबले में। फ्रेंड मैं ऐसी एक और पैकेट ले चुका हूँ। मैं फॉग की प्रोडक्ट पर और यूज कर सकता हूँ। फ्रेंड्स ये हो गया हमारे यूजर मैनुअल। फ्रेंड ये फॉग की हुई और एक पैकेट को हम ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा सुंदर सा और मस्त वॉच। चलिए इसे निकालते हैं। ये रहा हमारा वॉच जो कि बहुत शाइनी है और बहुत अच्छा लग रहा है। ये हमारा फॉग का वॉच। चलिए ये रहा हमारा वॉच और देख सकते हैं बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। वाटर रेजिस्टेंट है। You can see this Chinese surface. It is looking very awesome. And ये रहा हमारा वॉच का बॉक्स। ये रहा हमारा बॉक्स। चलिए मैं इसे पहन कर दिखाता हूँ। फ्रेंड्स इट इज़ लुकिंग वेरी ऑसम ऑन माई हैंड और मुझे प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा। फॉग की तरफ से बहुत हेवी मीटर का है ये और ये मुझे बहुत पसंद आया, जैसा कि आप देख सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को, ताकि हमारे हर वीडियो का अपडेट आपको मिले सबसे पहले। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन